मेरा नाम सोमनाथ यादव। हाँ, आप कहाँ से आए हैं? मुसाखड़ी मयूरनगर मुसाखड़ी से। ठीक है, आपको क्या परेशानी है? कमर दर्द कब से है? करीब 9 साल से। अच्छा, आपने इसके लिए क्या क्या इलाज लिया? मेडनोम लिया था इलाज मैंने, क्या फ़ायदा मिला वहाँ से? रिलीफ हुआ, लेकिन अब फिर से मतलब चालू हो गया फिर। अच्छा, अभी आपको कितना फ़ायदा है यहाँ से? 100%। ठीक है, और कुछ बोलना चाहते हैं आप? बस मैं संतुष्ट हूँ इलाज से। थैंक यू।